सो हे गाइस, मैं आ चुका हूँ और एक नया अनबॉक्सिंग के साथ। एंड आज की वीडियो में मैं अनबॉक्स करने वाला हूँ हॉट व्हील्स का ये वाला सेट, जो कि काफ़ी बढ़िया है, बच्चे इसको खूब पसंद करते हैं। आज की इस वीडियो में बताऊंगा कि इसकी क्वालिटी कैसी है, प्राइस अकॉर्डिंग ये सही है भी है नहीं, एंड आप इसको कहाँ से बाय कर सकते हो, एंड इसको कैसे सेट करना है, सारी चीज़ इस वीडियो में बताऊँगा। सो वीडियो को एंड तक जरूर से देखिएगा, एंड अगर वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा। देन चलिए इसकी अनबॉक्सिंग स्टार्ट करते हैं। गाइस ये है कुछ इसका बॉक्स, जो कि काफ़ी बढ़िया बॉक्स में आया है मुझे। यहाँ पर काफ़ी सारे डिटेल्स दिए गए, जैसे कि 5 से 10 साल के एजेस के लिए है, एंड नीचे लिखा हुआ है कि कोई एडल्ट के देखरेख में ही इसको ये करना है, कि मतलब बहुत सेट वेट करना पड़ता है, तो हाथ वाथ में लग सकता है बच्चे का। तो आप लोग भी जो पेरेंट्स है वो लोग सेट करके दें, इसे मैं भी सिखाऊंगा वीडियो में। एंड और भी काफ़ी सारी डिटेल्स दी गई, तो जब आप ये बॉक्स लोगे तो आपको खुद वहाँ पे सारी चीज़ें मिल जाएगी, तो आप खुद से पढ़ लेना। अब चलिए मैं इसके खोल के आप लोगों को अंदर की सारी चीज़ें दिखाता हूँ। सारे पार्ट्स मैंने यहाँ पर निकाल लिए हैं, इतने सारे पार्ट्स हैं। मैं आपको यहाँ पर सिखाऊंगा कि इसको आप लोग कनेक्ट कैसे कर सकते हो। बट गाइस सबसे पहले इसको मैं कनेक्ट कर लेता हूँ, एंड कनेक्ट कैसे करना है अगर आपको ये सीखना है तो वीडियो को लास्ट में आप लोग देख लीजिएगा, आपको वहाँ पर सीखने को मिल जाएगा इसको कनेक्ट कैसे करना है। सो गाइस ये जो सेट है पूरा अच्छे से मैंने इसको सेट कर चुका हूँ, इस टॉय के पूरे चीज़ को, एंड काफ़ी अच्छे से ये सेट हो भी चुका है। मैं इसमें बैटरी वेटरी सब चीज़ डाल चुका। मैं चलिए इस गाड़ी को इस पर चला के दिखाता हूँ। गाइस हम लोगों ने बैटरी सेट कर ली है, एंड यहाँ पर एक ऑन ऑफ बटन है। अगर मैं इसको ऑन करता हूँ देख सकते हो ये मोटर ऑन हो चुका है, बट अभी गाड़ी मैंने नहीं लगाया तो इसको मैंने ऑफ कर दिया। ये जो अभी गाड़ी देख रहे हो आप लोग, ये गाड़ी को देखिए, यहाँ पर कुछ इस तरीके से रखना है, ठीक है। यहाँ पर रखने के बाद इसको कुछ इस तरीके से पीछे की ओर खींचना है, उसके बाद यहाँ पर ये लॉक हो जाएगा। उसका सबसे पहले आपको इसको ऑन करना है, तो मैं इसको ऑन कर लेता हूँ। उसके बाद अब इस साइड आप लोग देख सकते हो ये बटन है, इसको अगर मैं दबाता हूँ तो देख सकते हो कुछ इस तरीके से ये गाड़ी वर्क करती है। तो गाइज मैंने इसको आपको चला के दिखा दिया, बहुत ही फास्ट चलता है, जो कि आपको दिखता नहीं है कि गाड़ी किधर जा रहा है। तो मैं अभी इसको आपको स्लोमो में करके दिखाता हूँ। फ़ोन से मैं इसका एक स्लोमो शूट कर लेता हूँ, फिर आप लोग को दिखाता हूँ कि स्लोमो में गाड़ी कितना सही जा रहा है वो। गाइज इस प्रोडक्ट की क्वालिटी काफ़ी बढ़िया है गाइज, तो आप लोग इसको ले सकते हैं अमेजोन से। मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, एंड अगर आप मेरे ही लिंक से बाय करते हो तो आपको सेम क्वालिटी का प्रोडक्ट मिलेगा, एंड कोई भी खराबी उस पर नहीं आएगी। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, आप वहाँ से जाकर एक बार जरूर से चेकआउट कीजिए। तो गाइस जैसा कि मैंने बोला था कि आप लोग को वीडियो के लास्ट में बताऊं कि आप लोग को इन पार्ट्स को कैसे जोड़ना है, तो मैं अभी बता रहा हूँ, आप लोग ध्यान से देख लीजिएगा। तो सबसे पहले आपको 3 ब्लू कलर के कुछ इस तरीके के पार्ट्स मिलते हैं, तो आपको कुछ इस तरीके से यहाँ पर इसको लगाना है। जैसे कि यहाँ पर 3 इसका जगह दिया हुआ है, तो मैं आपको बता देता हूँ किस तरीके से लगाना है। ये बस आपको यहाँ रखना है, एंड इसमें जब आपका ये बैठ जाएगा अच्छे से, यहाँ खुद ही ये सेट हो जाएगा अच्छे से। उसका ये देख सकते हो ये दूसरा भी है, दूसरे में भी मैं यहाँ पर इसको लगा के देख सकते हो ये यहाँ पर सेट हो चुका है। एंड तीसरा भी जब यहाँ पर मैं इसको ऐसे करके लगा दूंगा तो ये भी कुछ इस तरीके से सेट हो जाएगा, एंड ये अब सेट हो चुका है। अब यहाँ पर देख सकते हो 3 कुछ इस तरीके का जगह दिया हुआ है, जिसमें कि आप लोगों को 3 ये पार्ट्स लगाने हैं। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कुछ इस तरीके का आपको दिखेगा, ठीक है। यहाँ पर कार लखनऊ का हॉट व्हील्स लिखा हुआ है कुछ यहाँ पर, ठीक है। तो तीनों को यहाँ पर नीचे जगह दिया हुआ है, इसको बस कुछ इस तरीके से आपको यहाँ पर ऐसे करके रख देना है। सारी चीज़ें यहाँ पर आराम से सेट हो जाएंगी, इसमें कोई भी दिक्कत आप लोगों को नहीं आएगा। बस अच्छे से ये बैठ जाना चाहिए, आपको जब लगाओगे तो आपको खुद पता चल जाएगा। तो उसके बाद ये तीनों यहाँ पर सेट हो चुका है। अब यहाँ पर गाइस आप लोगों को दिखेंगे 2 कुछ इस तरीके के, तो इसमें से जो बड़ा वाला होगा वो आप लोगों को लेना है। तो यहाँ पर से ये बड़ा वाला है तो इसको लेना है। उसके बाद यहाँ पर एक जगह दिख रहा होगा आपको, ठीक है। तो इसको जो है यहाँ पर कुछ इस तरीके से ऐसे करके सेट कर देना है, आवाज़ एक आएगा, सेट हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर एक छेद दिखता है आपको, अभी यहाँ पर दिख रहा होगा, एंड यहाँ पर एक गोल सा है, ठीक है। तो इसको आपको यहाँ पर से ऐसे करके इसको जोर से प्रेस करना है, ये यहाँ पर लग जाएगा, बेस मतलब मजबूत हो जाएगा इसका, ठीक है। उसके बाद ये वाला जो पार्ट है इस साइड छेदा आपको दिख रहा होगा, ये यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पर आपको बस कुछ इस तरीके से रखना है, एंड इसको धीरे धीरे अंदर डालना है जब तक कि पूरा अंदर ना चला जाए। तो मैंने इसको डाल दिया है पूरा अंदर, आई थिंक ये पूरा अंदर चला गया है। अंदर हैंड से थोड़ा प्रेस कर लेना है ताकि ये बराबर हो जाए। तो ये कुछ इस तरीके से सेट हो चुका है। आपको एक ब्लू कलर का कुछ इस तरीके का दिखेगा, तो इसको भी आपको सेम वही प्रोसेस को अप्लाई करना है। यहाँ पर कुछ इस तरीके से इसको यहाँ पर से ऐसे क्लिक कर देना है, तो यहाँ पर से ये टच हो जाएगा, टिक के एक आवाज़ आएगा, बस उसके बाद ये टच यहाँ पर सेट हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर एक छेद रहता है, यहाँ पर एक गोल ऐसा पॉइंट रहता है, उस पर आपको इसको जोर से प्रेस करना, ये यहाँ पर सेट हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर से ये इसका जो बेस मजबूत हो जाएगा। उसका सेम प्रोसेस यहाँ पर जो था, इसको यहाँ पर से इस तरीके से कुछ रख के अंदर डालना है जब तक ये पूरा अंदर ना चले जाए। उसके बाद ये भी सेट हो चुका है। उसका तीसरा बचता है हम लोगों के पास ये कुछ ऑरेंज कलर का, तो इसको भी सेम प्रोसेस करना है गाइज। यहाँ पर इसको ऐसे करके कुछ इसको ऐसे करके प्रेस करना है, ये लग जाएगा। उसके बाद यहाँ पर छेद है, इसको यहाँ पर से लगा देते हैं।
एंड इतना लग जाने के बाद गाइस इसको यहाँ पर आपको नहीं लगाना है, इसको बस अभी खुला छोड़ देना है। उसके बाद आपको ये लेना है जो कि है ये यहाँ पर आपका कार यहाँ पर सेट हो जाएगा कुछ इस तरीके से। एंड यहाँ पर से इसको देख सकते हो, यहाँ पर एक छेद है, यहाँ पर बस आपको इस तरीके से कुछ लगा देना है। तो मैं इसको सेट कर लेता हूँ, फिर आप लोगों को दिखाता हूँ। यहाँ पर से बस इस पर यहाँ से अच्छे से मिला के इसको डाल देना है। तो ये यहाँ पर सेट हो चुका है। उसके बाद इस सारे को यहाँ पर लेना है एंड यहाँ पर एक जगह बना हुआ है, अच्छे से आपको इस पर बैठाना होगा पहले। उसके बाद आपको इसको थोड़ा सा आगे ठेलना होगा। उसके बाद यहाँ पर ये सेट हो जाएगा। ये कुछ इस तरीके से सेट हो चुका है। हमारा गाड़ी यहाँ पर रहेगा, उसका ये कुछ इस तरीके से अंदर जाएगा। सो गाइस मैंने जब भी स्टेप में बताया था कि इसको यहाँ डालना है तो वो मैंने गलती से डाल दिया। इसको आपको सेकंड वाले में नहीं डालना है, आपको थर्ड वाला जो जगह बना हुआ है उस पर इसको फिक्स करना है। तो मैं इसको यहाँ पर से इस तरीके से फिक्स कर लेता हूँ। ये देख सकते हैं इस तरह फिक्स हो गया। और स्टार्टिंग में मैंने जो बताया था कि ये वाला जो इसमें लाना है, मैंने गलती से लगा दिया था दोनों के एक दूसरे में, तो इसको आपको इसमें लगाना है। तो यहाँ पर से मैं इसको आगे फिक्स कर लेता हूँ, यानी कि ये यहाँ से टर्न होकर सेकेंड वाले पे आएगा और ये वाला मिडिल वाला जो टर्न होकर है थर्ड वाले पे आएगा। ये जो फर्स्ट वाला है अभी ये खाली रहने वाला है, क्योंकि इसमें आगे का जो पार्ट है वो ऐड करूंगा मैं। पार्ट में रहेगा इसके अंदर यहाँ पर लिखा हुआ है ABCD, ठीक है। तो यहाँ पर B लिखा हुआ है, यहाँ पर C लिखा हुआ है। तो C को B वाले को C में इस तरीके से अटैच कर देना है, जो कि कुछ इस तरीके से अटैच हो चुका है। उसके बाद यहाँ पर बचा और एक D पार्ट बचा और एक ये पार्ट बचा है जो कि ये है B। तो उसके बाद इसको भी मैं यहाँ पर से कनेक्ट कर लेता हूँ, जिस भी साइड ये कनेक्ट हो रहा होगा। तो ये कुछ इस तरीके से आई थिंक कनेक्ट होगा, एंड नहीं यहाँ पर ये कनेक्ट नहीं होगा, ये यहाँ पर कनेक्ट होने वाला है। तो ये देख सकते हो ये कुछ इस तरीके से कनेक्ट हो चुका है। एंड इसमें जो एक पार्ट बचा, एक इस वाला जो ये जो इधर का लास्ट पार्ट बचा, ये कुछ यहाँ पर इस तरीके से कनेक्ट। तो आपको कुछ इस तरीके से बना लेना। आप थोड़ा सा कंफ्यूज होगे, लेकिन आप देखोगे तो आपको समझ में आ जाएगा। अब ये जो बन गया तो उसके बाद आपको मैं दिखाता हूँ कि इसको कहाँ सेट करना है। उसके बाद ये जो दो पार्ट दिख रहा है इसमें से एक साइड का पार्ट जो है यहाँ पर कनेक्ट होगा, यहाँ A लिखा हुआ है, ठीक है। तो इस पर आपको कुछ इस तरीके से इस तरह फिक्स कर देना। ये यहाँ पर से फिक्स हो गया एंड ये यहाँ पर से कुछ इस तरीके का बन चुका है। उसके बाद एक इस तरीके का राउंड वाला पार्ट आपको दिख रहा होगा, ठीक है। ये वाला पार्ट का इस साइड का जो एरिया ये फर्स्ट वाले में इन करेगा। तो यहाँ पर से मैं इसको कुछ इस तरीके से अगर आगे प्रेस करता हूँ तो ये यहाँ पर सेट हो चुका है। उसका ये वाला जो ब्लू वाला पार्ट बचता है उसको यहाँ पर कुछ इस तरीके से फिक्स कर देना है। तो ये हमारा फिक्स हो चुका है। उसके बाद आप एक और पार्ट मिलता है कुछ इस तरीके का, इसमें ब्लू वाला ये लगा हुआ होगा, ठीक है। इसको आपको यहाँ पर कनेक्ट करना है, कुछ इस तरीके से प्रेस करना है। ये यहाँ पर लग चुका है। ये जो पार्ट आप देख रहे हो जो अभी मैंने सेट किया था इस साइड से, तो यहाँ पर से देख सकते हो कि इसका बचा हुआ ही था, ये मैंने नहीं लगाया था। तो इसको यहाँ पर से कुछ इस तरीके से कनेक्ट कर देना है। तो मैं इसको बहुत ही आसानी से धीरे धीरे करके आपको करना है, नहीं तो टूट भी सकता है, ठीक है। तो ये कुछ इस तरीके से अच्छे से सेट कर देना है। तो ये देख सकते हो सेट हो चुका है। अब ये कुछ इस तरीके का दो पार्ट्स मेरे पास बचा हुआ है, ठीक है। तो ये आपको जो यहाँ पर जो एक छेद दिख रहा है, गड्ढा सा दिख रहा है, वो नीचे आप देखोगे तो आपको अपने आप दिख जाएगा कि यहाँ पर एक सेट करने का दिया हुआ है। तो इसको मैं यहाँ से ऐसे करके कुछ सेट कर लेता हूँ। तो यहाँ पर ये सेट हो चुका है। इधर भी एक पॉइंट आपको दिखेगा, इसको मैं यहाँ से ऐसे करके अटैच कर देता हूँ, थोड़ा टाइट रहता है। तो ये कुछ इस तरीके से अटैच हो गया। अब सेम प्रोसेस इसमें भी करना है। तो मैं इसको भी कर लेता हूँ, फिर आगे का प्रोसेस आपको दिखाता हूँ। तो गाइज ये पूरा सेट हो चुका है। बस अब हम लोग के पास ये तीन ब्लैक कलर का बचा है, जो कि इसके ये सब जो इतना हिल रहा है इसको मजबूत बनाने के लिए है। तो सबसे पहले तो ये है, तो इसको मैं यहाँ पर से लगा देता हूँ। ये जिस तरीके से भी सेट होगा तो ये कुछ इस तरीके से सेट होने वाला है। यहाँ पर इसमें दिया हुआ है पॉइंट एंड यहाँ पर छेद है। तो इसको अगर मैं यहाँ पर इस तरीके से कर देता हूँ एंड यहाँ पर भी ये छेद दिया हुआ है, इस पे ये चला गया एंड एक यहाँ पर अभी बचा हुआ है। तो इसको मैं सेट करता हूँ। तो उसके लिए आपको इसकी ज़रूरत पड़ेगी, जो कि यहाँ पर से सेट होगा। तो मैं आपको इसको भी दिखा देता हूँ करके। ये कुछ इस तरीके से जाएगा एंड ये यहाँ पर से इसमें इन हो जाएगा। ये कुछ इस तरीके से चला गया एंड यहाँ पर भी एक पॉइंट बना हुआ है, ये जो हिल रहा है। तो इसके लिए यहाँ पर से इसको कुछ इस तरीके से कर देना एंड उसके बाद ये पार्ट जो है यहाँ पर एक छेद बना हुआ है, इस पर आपका सेट हो जाएगा अच्छे से। तो ये देख सकते हो पूरा मजबूत हो चुका है। अब बस हम लोगों को बस मेरे पास एक ही पार्ट बचा हुआ है, जो कि ये है और ये लगेगा कुछ इस जगह पे। यहाँ पर इसका जगह बना हुआ है, इसको यहाँ पर से ऐसे करके टाइट करके सेट करना होगा। तो ये कुछ इस तरीके से सेट हो चुका है। ये देख सकते हो यहाँ पर बैठ चुका है, ठीक है। तो इधर मजबूती मिल चुकी है, पूरा ये सेट हो चुका है। और हम लोग के पास ये दिख रहा होगा गाड़ी, जो कुछ ये कार है, इसको आप एक्स्ट्रा भी खरीद सकते हो, साथ में तो हम लोग को एक ही मिला है। लगभग मैंने इसको पूरा सेट कर ही लिया है, बट मैंने एक बात आपको बताना भूल गया था कि इसमें 4 बैटरियां लगती है, जो कि ये वाली बैटरी होती है, बड़ी वाली बैटरी। तो इसको आपको सेट करना है, जो कि आपको यहाँ पर पीछे 2 जगह दिया गया है। स्क्रू ड्राइवर से यहाँ खोलना है, एक यहाँ खोलना है। यहाँ पे इस पे 2 बैटरी, इस पे 2 बैटरी सेट करना है, फिर ये जो है चलने के लिए तैयार हो जाएगी। सो आई होप गाइस आप लोग को ये अनबॉक्सिंग वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर नया है तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि गाइस यहाँ पर हम लोग ऐसे
ऐसे टॉयज़ रिव्यूज़ के वीडियोस लाते रहते हैं। अगर आपको भी कोई टॉयज़ रिव्यूज़ का वीडियो चाहिए तो नीचे कमेंट में जरूर से बताइए, हम लोग उसको भी जरूर से अनबॉक्स करेंगे। देन मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में किसी और एक नए अनबॉक्सिंग के साथ। तब तक के लिए टेक केयर एंड बाय बाय।